पेट के अंदर ये बाजरा मिक्स करना है। इसमें मेरे पास आ गई है, इसको भी इसमें डाल दिए, कुछ इसमें डाल देते हैं। इन दो के अंदर डाल दिए मैंने, सारे बर्ड्स आ जाएंगे। अब देखिए थोड़े थोड़े करके आ गए सारे। ये देखें माशाल्लाह से सब बर्ड्स आ गए हैं और जो है ना सब फीड खा रहे हैं। तो जितना भी बर्ड्स का जो वेस्ट मटेरियल था वो इन मुर्गियों को डाल दिया है, ताकि ये जो है ना इसमें से दाने वगैरह जितने भी जो बच जाते हैं वो चुन लें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो चलते हैं मास्टर केज के अंदर, बर्ड्स को दाना वगैरह डालते हैं। सब वेट कर रहे हैं, सभी बर्ड्स आ गए यहाँ पे। और मैंने मिक्स दाने के अंदर, पेट के अंदर ये बाजरा मिक्स करना है और मिक्स करते हैं। उनके बाद इन सबको डाल देंगे। देखें कैसे वेट कर रहे हैं सारे। इसमें मेरे पास आ गई है, इसको भी सख्त लगता है, भूख लग रही है, कह रही है मुझे उठाओ। इसको मैं उठाता हूँ, पहले दाना डाल दूँ इनको। ये देखेंगे कैसे आ गए सारे। मिक्स करना, यहाँ पे पहले मिट्ठू को ओपन कर दूँ ताकि ये घूमता रहे। फिर अभी बर्ड्स को दाना डालते हैं। ये स्नो आ गई है, तो इसमें डाल दिए, कुछ इसमें डाल देते हैं। इन दो के अंदर डाल दिए मैंने, सारे बर्ड्स आ जाएंगे। अब देखिए थोड़े थोड़े करके आ गए सारे। वो आ गए, और भी आ रहे हैं आस्ता आस्ता। ये देखिए ये भी आ रहे हैं। और लड़ाई हो गई इनकी। ये भी लगता है सुबह से भूखा था। वो एक अंदर बंद है, उसने भी आना है, उसको समझ ही नहीं आ रही कि वो कहाँ से आए। ऊपर वो वेट कर रहे हैं, पेयर से लगे हैं बॉक्स के अंदर, केजेस के अंदर। ये देखें माशाल्लाह से सब बर्ड्स आ गए हैं और जो है ना सब फीड खा रहे हैं। तो मिट्ठू को मैं डाल दूँ सूरजमुखी के बीज। ये वेट कर रहे हैं यहाँ पे, ये देखिए
इसको मैं डाल देता हूँ इसके पॉट के अंदर, थोड़ा जगह भी खाने के लिए। इसको पता चल गई है, देखें एकदम से पहुँच गया खाने के लिए। तो अभी फिंचेस को डालते हैं आगे दाना। फिंचेस का दाना भी ख़त्म हुआ है, फिंचेस को भी डालें, बाकी बर्ड्स को भी डाल दें। ये फिंचेस को रख देते हैं। वो देखिए जैसे दाना रखा ये आ गई है। तो थोड़ा सा दाना वगैरह खा लें। और इसके बाद अपने ब्रीडर पेयर्स को देते हैं जो वहाँ पे हैं, जिन्होंने बच्चे वगैरह भी निकाले हुए उनको दें। लेकिन ये डर गए, सारे यहाँ पे खा रहे थे, तो भी इनको डालते हैं क्योंकि इन्होंने बच्चों को भी फीड करवानी है। बच्चों के पोर्टेबिलिटी का खाली होंगे। वो जैसे हम ऊपर फीड करवा रहे हैं उसको डेज़ी, और यहाँ पर ये वेट कर रहे हैं तो मैं डाल दूँ। और इसके अलावा इनको भी डाल दूँ। ऑलरेडी इनका दाना कुछ पड़ा हुआ है, कुछ और डाल देते हैं थोड़ा सा। फीमेल डर गई है, बच्चों को देखते हैं। सुबह से इनको दाना नहीं डाला, तो बच्चे तो ठीक हैं। थोड़ी सी प्लकिंग शुरू हो गई है। प्लकिंग पता नहीं इन्होंने क्यों स्टार्ट कर दी है। और वैसे ही अच्छा प्यारा प्लकिंग वगैरह नहीं करता, लेकिन अभी पता नहीं क्या इशू आ रहा है, तो ये प्लकिंग कर रहे हैं। और इसके अलावा हमारा एक ये है जो बेचारे के थोड़ा सा जो है ना डिफेक्टेड है, इसको समझ ही नहीं आ रही, वेट कर रहा दाने का। तो भी मुझे लग रहा है इसको अंदर ही देना पड़ेगा। इसको मैं इधर ही डाल देता हूँ। ये वैसे बाहर आ जाए आस्ता आस्ता। ये आ गया बाहर, चलें ये आस्ता आस्ता इधर खा लेंगे सब, दूसरी भी आ जाए। ये देखें ये भी भूखा है काफ़ी टाइम से। और इनका मैं पानी वगैरह चेक कर लेते हैं। पानी, ये पानी चेंज करने वाला है, ये पानी ठीक है, इसको मैं चेंज कर देता हूँ। ये पानी भी ठीक है, और मिट्टू का पानी भी ठीक है। फिंचेस का पानी भी तकरीबन चेंज करने वाला है। तो ये पानी वगैरह चेंज करते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।